क्या आपको पता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में एस्ट्रोनॉट एक नॉर्मल डकार भी नहीं ले सकते। स्पेस में एक डकार लेना भी खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि जब इंसान धरती पर होता है तो ग्रेविटी के कारण पेट में उसका भोजन सबसे नीचे रहता है, फिर उसके ऊपर लिक्विड और सबसे हल्की चीज यानी गैस सबसे ऊपर रहती है। ऐसे में जब कोई इंसान डकार मारता है तो गैस ऊपर होने की वजह से वो तुरंत मुंह से बाहर निकल जाती है, लेकिन स्पेस में ऐसा नहीं होता। स्पेस में ग्रेविटी ना होने के कारण गैस ऊपर नहीं उठ पाती, बल्कि वो पेट में मौजूद सभी चीजों के साथ मिक्स हो जाती है और कुछ इस तरह का गोला बना देती है। इसीलिए अगर एस्ट्रोनॉट कभी गलती से भी डकार मारने की कोशिश करते हैं तो डकार तो नहीं निकलेगी, लेकिन उल्टी जरूर निकल जाएगी।